रोमा, हाँ। ये देखो, बताओ कौन सा बर्ड है? ईगल। और हिंदी में इसे क्या कहते हैं? गरुड़। और ये? स्पैरो और हिंदी में गौरैया। करेक्ट। और ये? वुडपेकर और हिंदी में टटफोड़वा। वेरी गुड। और ये बताओ? आउल और हिंदी में उल्लू। करेक्ट। चलो अब ये बताओ? डक और हिंदी में बतख। करेक्ट। अब ये बताओ? हमिंगबर्ड और हिंदी में दुजन पक्षी। वेरी गुड। ये? ट्रेन और हिंदी में सारस। और ये? तूतू और हिंदी में कोयल। चलो अब ये फाइनल बताओ? ये तो कमेंट करके बताना है और साथ ही सब्सक्राइब करें।